वीडियो बन गया नहीं टाइट। अब कोई मसला नहीं है इसकी, मेरे पास सेव आएगी दोनों में ना। तो वीडियो बनाई ना मैंने इसकी, मैं इसको वहाँ भी भेज दूँगा, फेसबुक पे भी डाल दूँगा मैं स्ट्रेट। साला चीज़ टाइट बनाई है उसमें ये, ऐसे थोड़ी भाई। वो अब तो मुझे पता लग गया ना इसका मैकेनिक कहाँ है, वो पहले पता नहीं था।